الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بلند ترین صلوات اذان واجب الاحترام خالق کائنات انسانیت آدمیت بشریت کو ایک عظیم و شان پیغام کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ لوگو ایک دن آئے گا جب نہ پیسہ کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی خدایا تو اس دن کیا کام آئے گا تو چھٹے سرکار نے فرمایا اس دن عشق حسین کام آئے گا اس دن کیا کام آئے گا تو گفتگو آگے بڑھی یہاں پر پہنچی کہ اس دن ایمان کام آئے گا خدایا ایمان کیا ہے تو پیارے رسول نے فرمایا علی کل ایمان اس دن یا حسین کام آئیں گے اس دن یا علی کام آئیں گے اور ہم عقل سلیم کے سائے میں ہر روز کچھ سوال پوچھ رہے ہیں کچھ اعتراضات کا جواب پیار اور محبت سے دے رہے ہیں کل جو گفتگو رکی تھی یہاں پر رکی تھی کہ اعتراض کرتے ہیں کہ یا علی مدد کہنا نعوذ باللہ بدعت ہے اعتراض کرتے ہیں نعوذ باللہ یا علی مدد کو شرک کہتے ہیں ہم نے قرآن سے کہا ہم نے کہا آپ غیر اللہ سے مدد مانگنے کو شرک کہہ رہے ہو خود خدا غیر اللہ سے مدد مانگ رہا ہے آج اسی گفتگو کو آگے لے جانا چاہتا ہوں قرآن سے گفتگو ہوگی عقل سلیم کے سائے میں گفتگو ہوگی قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ کا ذکر کیا حضرت عیسیٰ نے سورہ صف میں کہا اپنے حواریون سے کہا من انصاری الی اللہ کون اللہ کی طرف ہو کر مجھے مدد کرے گا اب حضرت عیسیٰ مومنین سے مدد مانگ رہے ہیں پورا قرآن اٹھا کے دیکھ لیجئے بسم اللہ کی با سے لے کے والناس کی سین تک پورے 114 سوروں میں دیکھ لیجئے کہیں پہ اللہ نے حضرت عیسیٰ کو ڈانٹا نہیں کہ عیسیٰ یہ غیر اللہ سے مدد کیوں مانگ رہے ہو کہیں اللہ نے نہیں ڈانٹا تو اتنا معلوم ہو گیا کہ عیسیٰ کا مومنین سے مدد مانگنا جائز ہے تو اذان محترم ایک جملہ ہدیہ کرو بھائی جب عیسیٰ کا مومنین سے مدد مانگنا جائز ہے تو ہمارا امیر المومنین سے مدد مانگنا یقیناً جب جب عیسیٰ کا مومنین سے مدد مانگنا جائز ہے تو ہمارا امیر المومنین سے مدد مانگنا بھی جائز ہے اور آگے بڑھتے ہیں قرآن کے سائے میں گفتگو ہوگی عقل سلیم کے سائے میں گفتگو ہوگی قرآن کے سہارے سے حضرت عیسیٰ کا آپ نے سنا اب اور آگے بڑھئے سورہ نمل حضرت سلیمان آیت نمبر 38, 39 اور 40 حضرت سلیمان کہتے ہیں ایکم یاتینی بعرشہا اپنے درباریوں سے پوچھتے ہیں اپنے صحابیوں سے پوچھتے ہیں مومن صحابیوں سے پوچھتے ہیں ایکم یاتینی بعرشہا تم میں سے کون میرے لیے تخت بلقیس کو لائے گا یہاں بھی اللہ نے اعتراض نہیں کیا سلیمان یہ اپنے درباریوں سے کیوں پوچھ رہے ہو سلیمان یہ اپنے اصحاب سے کیوں پوچھ رہے ہو اب جب جب حضرت سلیمان نے کہا نا ایکم یاتینی بعرشہا تم میں سے کون میرے لیے تخت بلقیس کو لائے گا تو دوسری آیت میں ارشاد ہوا قال عفریت من الجن انا آتیك به قبل ان تقوم من مقامك اے سلیمان اس سے پہلے کہ آپ اپنی جگہ سے کھڑے ہوں میں تخت بلقیس کو لے کر آ جاؤں گا یعنی اتنا جلدی جاؤں گا اتنا جلدی آؤں گا مگر حضرت سلیمان نے کہا نہیں آپ بیٹھے رہیے پھر دوسرا اٹھا قال الذي عنده علم من الكتاب وہ اٹھا جس کے پاس کتاب کا تھوڑا سا علم تھا روایت میں ملتا ہے نام آصف ابن برخیا تھا قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك اے سلیمان آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے میں تخت بلقیس کو لے کر آ جاؤں گا یہ نہیں کہا آپ آنکھ بند کریں پھر آنکھ کھولیں یعنی اتنا جلدی گیا اتنا جلدی آیا بلکہ کہا آنکھ جھپکنے سے پہلے یعنی آپ مجھے یہاں دیکھیں گے بلقیس والے وہاں دیکھیں گے
तवज्जुहात का तालिब हूँ, क्योंकि यही जवाब है। एतराज करते हैं, कहते हैं कि भाई इस्लामाबाद से किसी ने कहा या अली मदद, कराची से किसी ने कहा या अली मदद, कोयटा से किसी ने कहा या अली मदद, लाहौर से किसी ने कहा या अली मदद। एक अली है, कितने कितनों को मदद करेंगे, किस किस को मदद करेंगे? इस्लामाबाद वाले को करेंगे, लाहौर वाले को करेंगे, कराची वाले को करेंगे। कुरान में अल्लाह बता रहा है, आसिफ इब्ने बरखिया, जिसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म है वो एक वक्त में दो जगह जा सकता है। अली के पास पूरी किताब का इल्म है, एक वक्त में 40 जगह जा सकता है। जिसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म है वो एक वक्त दो जगह जा सकता है, जिसके पास पूरी किताब का इल्म है एक वक्त जिस जगह जाना चाहे जा सकता है। लेकिन अब एक और सवाल। पहली बात तो ये बात तो क्लियर हो गई कि भाई मोमिनीन से मदद मांगना जायज़ है। हाँ, मुशरिक से मदद नहीं मांग सकते, बुत से मदद नहीं मांग सकते, लेकिन अल्लाह के नेक बंदों से मदद मांगने की इजाज़त खुद कुरान दे रहा है। हज़रत ईसा मदद मांग रहे, हज़रत सुलेमान मदद। लेकिन अब सवाल ये है कि भाई मदद मांगता वो है जिसके पास ताकत ना हो। हज़रत सुलेमान तो बड़े ताकतवर थे, हज़रत सुलेमान के पास तो बड़ी ताकत थी, हज़रत सुलेमान तो बड़े पावरफुल थे। जिन्नों पर भी ताकत थी, इंसानों पर भी ताकत थी, परंदों पर भी ताकत थी, हैवानों पर भी ताकत थी। इतने बड़े ताकतवर अल्लाह के नबी, इतने बड़े ताकतवर बादशाह, क्या खुद तख्ते बिलकीस को नहीं ला सकते थे? यकीनन हज़रत सुलेमान खुद तख्ते बिलकीस को ला सकते थे। लेकिन अब सवाल ये है, मदद क्यों मांगी? मदद क्यों मांगी? तारीख में मिलता है हज़रत सुलेमान ने मदद इसलिए मांगी ताकि सबको बता दें कि मेरे बाद मेरा वारिस जानशीन वही होगा जो सबसे बड़ा ताकतवर होगा। हज़रत सुलेमान बताना चाह रहे थे कि मेरे बाद मेरा वारिस जानशीन वो होगा जो तख्ते बिलकीस लाने के काबिल होगा, जो सबसे बड़ा ताकतवर होगा। अब आपकी प्यारी समातों को एक जुमला हदिया करना चाहता हूँ। अजीजान मोहतरम, अल्लाह के रसूल भी खुद खैबर फतह कर सकते थे, मगर मुसलमानों को बताना था मेरे बाद मेरा वारिस जानशीन वही होगा जो फतह खैबर होगा। अल्लाह के रसूल खुद खैबर फतह कर सकते थे, मगर मुसलमानों को बताना था। 39 दिन गुजर गए, बड़े बड़े जलीलुल कद्र सहाबा मौजूद थे, लेकिन कोई खैबर फतह न कर सका। अच्छा, आलम अजीब था, आलम ले जाते थे, मरहम सर निकाल के कहता था आऊं, अलम फेंक के चले जाते थे, जहमत क्यों करते हो, हम खुद चले जाएंगे। अब भाई ये आलम था। अब रसूल खुदा ने दिखाना था, रसूल खुदा ने दिखाना था कि देखो कल अलम उसे दूंगा जो मर्द होगा, गैर फरार होगा। गोया मैं आज की जबान में कहूँ, रसूल खुदा ने ये कहा कल अलम उसे दूंगा जो मर्द होगा और तशरीफ ले जाने वाला नहीं होगा। अक्ल सलीम के साए में गुफ्तगू हो रही है, अक्ल सलीम हमें कल्ब सलीम की तरफ ले जाएगा। हर रोज हम अक्ल सलीम के साए में कुछ सवाल पूछते हैं, प्यार और मोहब्बत से सवाल पूछते हैं। और हमें आप यही समझो, हम अपने भाइयों से, सुन्नी भाइयों से कहते हैं, आप यही समझो कि भाई हमें मालूम नहीं, आप हमें बताओ। हमारे कुछ सवाल हैं, इन सवालों को हम प्यार से पूछ रहे हैं, आप भी प्यार से इन सवाल का जवाब दीजिए। भाई हम सवाल पूछते हैं, आप कहते हैं कि रसूल खुदा ने खलीफा मुकर्रर नहीं किया, तो अब सवाल यह है कि अगर रसूल की सुन्नत यह थी कि खलीफा मुकर्रर नहीं करना चाहिए, तो आपके पहले खलीफे ने खलीफा मुकर्रर क्यों किया कि मेरे बाद दूसरा आएगा, और दूसरे ने शोरा क्यों बनाई कि मेरे बाद इस अंदाज से खलीफा इंतखाब होगा? भाई अगर खलीफा रसूल ने इंतखाब नहीं किया था तो तुम भी रसूल की सुन्नत पर चलते?
کیوں آپ کے خلیفہ رسول کی سنت پہ نہیں چلے؟ ہمارا سوال ہے بھائی، پھر ہمارا سوال ہے، جس رسول نے برش کرنا سکھایا، جس رسول نے عطر لگانا سکھایا، جس رسول نے ٹوائلٹ جانے کے آداب سکھائے، جس رسول نے مسجد آنے کے آداب سکھائے، جس نے ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں بیان کی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی چیز کہ میرے بعد میرا وارث جانشین کون ہوگا بتائے بغیر چلے جائیں؟ اچھا پھر آگے بڑھتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، اب ایک سوال پوچھتے ہیں عقل سلیم کے سائے میں، پیار اور محبت سے، بھائی آپ کہتے ہیں کہ آپ کے جو پہلے خلیفے ہیں، دیکھیے میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، عقل سلیم کا کہنا یہ ہے، عقل سلیم یہ کہتی ہے کہ پیار اور محبت سے گفتگو کرو، جھگڑے سے نہیں، ہمارا ان سوالات سے یقیناً مقصد کسی کی دل آزاری نہیں، لیکن سوال ہے ہمیں معلوم نہیں، آپ ہمیں بتا دو، بھائی آپ کہتے ہو کہ رسول خدا نے خلیفہ مقرر نہیں کیا، اور آپ کہتے ہو کہ سقیفہ میں پہلا جو آپ کا خلیفہ ہے وہ انتخاب ہوا، اب ہمارا سوال یہ ہے جو آپ کی سب سے بڑی مضبوط دلیل ہے نا کہ اس بیس پہ پہلے خلیفے کو خلیفہ چنا گیا، وہ کیا ہے؟ جتنے بھی اہل سنت کے علماء سے بھائیوں سے پوچھو وہ کہتے ہیں اس کی جو مین مضبوط دلیل ہے نا، پاورفل دلیل، کہتے ہیں بھائی اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں اپنے ہوتے ہوئے پہلے خلیفے کو نماز پڑھانے بھیجا، یہ دلیل کہتے ہیں. اچھا پہلی بات تو تاریخ میں کئی دوسرے اصحاب کو بھی نماز پڑھانے بھیجا، تو انہیں خلیفہ کیوں نہیں بنایا؟ سوال ہے نا، اگر یہ نماز پڑھانا جو معیار بنا رہے ہیں، دلیل جسے بنا رہے ہیں، کئی دیگر اصحاب کو رسول خدا نے اپنی زندگی میں نماز پڑھانے بھیجا، خود مولا علی کو نماز پڑھوایا اپنی زندگی میں، تو پھر تو وہ سارے خلیفے بننا چاہیے. اب دوسری بات، جس چیز کو آپ دلیل بنا رہے ہیں پہلے ذرا دیکھیں کیا وہ چیز ہوئی بھی ہے کہ نہیں. فارسی میں ایک ضرب المثل ہے، کہتے ہیں جس قبر پہ رو رہے ہو کیا اس کے اندر مردہ ہے بھی نہیں؟ بھائی جس چیز کو دلیل بنا رہے ہو، صحیح بخاری، دیکھیے عقل سلیم کے سائے میں آپ کی کتاب سے، بھائی صحیح بخاری میں ایک حدیث میں آیا کہ اللہ کے رسول نے، اب صحیح بخاری میں کوٹ کر رہا اپنی ہماری کتاب نہیں، صحیح بخاری میں آیا کہ اللہ کے رسول نے تمہارے پہلے خلیفے کو نماز کے لیے بھیجا، لیکن پھر جب حالت بہتر ہوئی، ابھی خلیفے نے نماز شروع نہیں کی تھی، رسول خدا دو لوگوں کے سہارے سے، دوسری کتاب میں ہے وہ دو لوگ کون تھے، ایک حضرت عباس تھے، ایک مولا علی تھے، ان کے سہارے سے رسول خدا آتے ہیں مسجد میں اور اشارہ کرتے ہیں، تمہارے پہلے خلیفے کو ہٹاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ ہٹ جائیے میں خود نماز پڑھاؤں گا، اور رسول نے خود نماز پڑھائی، اور پہلے خلیفے نے صرف تکبیر کا کام کیا، مکبری کا کام کیا، یعنی اللہ اکبر، رکوع میں جانا ہے تو رکوع، سجدے میں جانا ہے تو سجدہ، جب کوئی بڑا مجمع ہوتا ہے ایک مکبر ہوتا ہے جو کہتے ہیں اللہ اکبر تاکہ سب تک آواز پہنچے. اس صحیح بخاری کی اس حدیث کے مطابق اللہ کے رسول نے پہلے خلیفے کو ہٹا کے خود نماز پڑھی، اور پہلے خلیفے نے صرف مکبری کا کام کیا. اب ہمارا سوال یہ عقل سلیم کے سائے میں، بھائی جس دلیل کو، جس چیز کو دلیل بنا رہے ہو وہ چیز تو ہے ہی نہیں. اچھا پھر صحیح بخاری میں دوسری روایت میں یہ آیا ہے کہ اللہ کے رسول پہنچے، اللہ کے رسول نے بیٹھ کے نماز پڑھی، اور اللہ کے رسول کے پیچھے پہلا خلیفہ جو تمہارا ہے اس نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی. اب دو سوال، بھائی جب رسول جماعت کرا رہے ہیں تو کون ایسا انسان ہے جو ہمت کرے گا کہ رسول کے پیچھے الگ جماعت کھڑی کر دے؟ بھائی یہ ہماری عقل میں یہ بات ہضم نہیں ہو رہی، عقل سلیم میں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، جب نبی نماز پڑھا رہے ہیں تو نبی کے پیچھے کون ہمت کر سکتا ہے وہ الگ جماعت کھڑی کر دے؟ ایسی کیسی جماعت ہے کہ دو امام آپ کو نظر آ رہے ہو، رسول بیٹھ کے نماز پڑھائے اور پیچھے آپ کے پہلے خلیفے کھڑے ہو کر پڑھائے، اور خود صحیح بخاری کے مطابق یہ نماز باطل ہے. کیوں؟ کیونکہ صحیح بخاری میں آیا ہے، یہ اہل سنت کے قانون کے مطابق ہے، صحیح بخاری کے مطابق، صحیح بخاری میں آیا ہے کہ اگر پیشمان کھڑے ہو کر نماز پڑھاتا ہے تو سب کھڑے ہو کر پڑھو، اور اگر پیشمان بیٹھ کر نماز پڑھاتا ہے تو سب بیٹھ کر نماز پڑھو، صحیح بخاری میں ہے. تو اب سوال، پیشمان رسول خدا تھے نا، رسول خدا نماز پڑھا رہے تھے تو سب کو بیٹھ کے نماز پڑھنی تھی، سب نے بیٹھ کر نماز کیوں نہیں پڑھی؟ اب یہ عقل سلیم کے سائے میں ہمارے سوالات ہیں، ہم سوال پوچھ رہے ہیں عقل سلیم کے سائے میں، بھائی آپ کہتے ہو کہ حدیث یہ ہے کتاب اللہ و سنتی، پہلی بات آپ کی کتاب صحیح مسلم میں ہے کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی، آپ کی کتاب المستدرک علی الصحیحین میں ہے کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی، دوسری بات وہ سنت جس کا ڈھنڈوڑا پیٹا جا رہا ہے وہ سنت آئی کہاں سے؟ امام صحابی نے کہا 500 حدیثیں ایک نے جلا دی، اسی طرح تقید العلم میں خطیب بغدادی نے کہا بہت ساری حدیثیں دوسرے نے جلا دی، یہ رسول کی سنت آئی کہاں سے؟ رسول کی سنت تو آپ کے بزرگوں نے جلا دی، یہ سنت آئی کہاں سے؟
हमें सवाल है, हमारा सवाल है, आप प्यार और मोहब्बत से हमें जवाब दीजिए। भाई हम सवाल पूछ रहे हैं, भाई अगर हाथ बांध करके नमाज पढ़ना रसूल की सुन्नत है तो पहले खलीफे ने हाथ खोल के नमाज क्यों पढ़ी? अगर रसूल की सुन्नत थी तो वो रसूल की सुन्नत पे अमल करते। भाई हमारा सवाल है, अली मौला के लिए ज़ुल्फ़िकार नाजिल हुई, हसन हुसैन के लिए जन्नत से कपड़े नाजिल हुए, बीबी ज़हरा के लिए अनार नाजिल हुआ, आपके पहले तीन खलीफों के लिए क्या क्या नाजिल हुआ? हमारा सवाल है, अक्ल सलीम का सवाल है कि ए लोगो तुम कहते हो शियो तुम में हाफिज़े कुरान नहीं है, तो हमारा सवाल है तुम्हारे पहले तीन खलीफों में कितने हाफिज़े कुरान थे? अक्ल सलीम का सवाल है, अक्ल सलीम कह रहा है तुम कहते हो शिया काफर इसलिए है क्योंकि असहाब को नहीं मानता, तो बीबी जहरा भी बहुत सारे असहाब को नहीं मानती थी। अब बीबी जहरा के बारे में क्या सवाल है, क्या ख्याल है? बीबी जहरा सलामुल्लाह अलैहा ने अपनी जिंदगी में बाज असहाब के सलाम का जवाब नहीं दिया, बाज असहाब को अपने जनाजे में नहीं आने दिया, सही बुखारी में है, बाज़ असहाब को हर नमाज में बद्दुआ देती थी। हमारा ये सवाल है, अब बीबी जहरा के बारे में क्या ख्याल है, क्या अकीदा है? बस जो अकीदा बीबी के बारे में रखते हो वही हमारे बारे में रखो, क्योंकि हम भी उन्हीं से दूर हैं जिनसे बीबी जहरा दूर हैं, हम उन्हीं से मोहब्बत नहीं रखते जो बीबी जहरा को सता चुके हैं, जिन्होंने बीबी जहरा पे जुल्म किया। बस अज़ान मुहतरम, आइए अक्ल सलीम की मदद से कल्ब सलीम तक पहुँचना है। ये सवालात मैंने कहा तकरीबन 120 के करीब सवालात हैं, ये बच्चे बच्चे इंशाल्लाह याद कर। मैं हर रोज़ मुख्तसर एक दो सवाल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, नया सवाल और पिछले सवाल रिपीट करता हूँ ताकि आपके जहनों में बैठ जाए, प्यार और मोहब्बत से ये सवाल पूछे। लेकिन हमारा जो मौजू चल रहा है कल्ब सलीम, अक्ल सलीम हमें कल्ब सलीम की तरफ ले जाएगा। और कल्ब कब सलीम होगा? जब हम नफ्स अम्मारा को शिकस्त दे दें। नफ्स अम्मारा बड़ा ख़तरनाक है, इंसान को शिमर बना सकता है, इंसान को उमर इब्ने साद बना सकता है, इंसान को जलील ख़ार बना सकता है, इंसान को ज़ुबैर की तरह इमाम के मुकाबले में खड़ा कर सकता है। ज़ुबैर इमाम का चाहने वाला था, इमाम का आशिक था, इतना चाहने वाला था कि मिन्ना की मंजिल तक पहुंच चुका था, लेकिन क्या हुआ, नफ्स की इताअत करते करते वो इमाम से इतना दूर हो गया कि जंग जमन में मौला से लड़ने आ गया। कहीं ऐसा ना हो कि हमारा यह हशर नफ्स को शिकस्त देने की पूरी कोशिश करे। ये नफ्स अम्मारा हर एक के अंदर है, शिया हो सुन्नी हो सबके अंदर है, मौलवी हो जाकिर हो सबके अंदर है। ये नफ्स अम्मारा बड़ा खतरनाक है, तुम्हें तबाह करना चाहता है, तुम्हें जलील करना चाहता है, तुम्हें बर्बाद करना चाहता है, सिर्फ आखिरत नहीं बल्कि हमारी दुनिया को भी तबाह करना चाहता है। नफ्स अम्मारा धोखा देता है, नफ्स अम्मारा आपको खयानत के साथ धोखा देता है। कभी आप जितने मोमिन और आज़ादार हैं ना, आपको नफ्स अम्मारा कभी नहीं कहेगा कि नमाज को छोड़ दो, क्योंकि नफ्स अम्मारा को पता है ये तो आज़ादार है, ये नमाज कैसे छोड़ेंगे, पता है आपके साथ क्या गेम खेलेगा, आपसे ये सवाल पूछेगा आज़ादारी अफजल है या नमाज अफजल है, ये सवाल पूछा जाता है। यानी ये सवाल जो भी पूछ रहा है वो नफ्स अम्मारा का पिट्ठू है। ये सवाल अब आपको डायरेक्ट तो नहीं कहेगा, क्योंकि नफ्से अम्मारा काफर को तो डायरेक्ट जो भी कहना चाहे कह सकता है। जब अभी नफ्से अम्मारा के आप पक्के कस्टमर नहीं बने तो नफ्से अम्मारा डायरेक्ट आपसे गुनाह नहीं करवाता। मिसाल के तौर पे नफ्से अम्मारा आप खुम्स देना चाह रहे, नफ्से अम्मारा आपको नहीं कहेगा खुम्स ना दो, नफ्से अम्मारा कहेगा अरे फलां जगह पे अस्पताल बन रहा है, ये खुम्स वाली रकम उस अस्पताल में दे दो, खुम्स ना दो। ये नफ्से अम्मारा यूं आपको यूं कंफ्यूज करेगा, नफ्से अम्मारा नहीं कहेगा नमाज छोड़ दो, कहेगा आज़ादारी अफजल है या नमाज अफजल है, तो फिर आपको आज़ादारी के बहाने से नमाज से दूर करेगा। लेकिन आज़ादारी और नमाज दोनों एक हैं, जहाँ हुसैन ने नमाज पढ़ी वहाँ हुसैन ने आज़ादारी की, तो हुसैन का आशिक अक्ल सलीम के साय में ज़िंदगी बसर करता है। अक्ल सलीम के साय में नफ्स को शिकस्त दो, अक्ल सलीम कहता है ना नमाज को छोड़ो ना आज़ादारी को छोड़ो, नमाज भी पढ़ते रहो आज़ादारी भी करते, ये अक्ल सलीम का हुक्म है। लेकिन नफ्स अम्मारा कहेगा नहीं भाई नहीं, नमाज को छोड़ दो आज़ादारी करते रहो, लेकिन अक्ल सलीम कहेगा हुसैन ने न नमाज को छोड़ा न आज़ादारी को छोड़ा, नमाज भी हुसैन ने वक्त पर पढ़ी आज़ादारी भी मुसलसल करते रहे, तो हुसैन का आशिक वो है जो नमाज भी नहीं छोड़ता आज़ादारी भी मुसलसल करता। ये नफ्स अम्मारा धोखा देता है, धोखाबाज है। नफ्स अम्मारा कहता है ए लड़की नंगे सर फिर, नफ्स अम्मारा कहता है ए लड़की नंगे सर फिर, कोई लड़का तुम्हें पसंद करे। मैंने क्या कहा, वो लड़का तुम्हें क्या पता जो तुम्हें पसंद कर रहा है वही हो जो तू चाहती है, शायद कोई कमबख्त तेरे पीछे लग जाए और तुझे जलील और रुस्वा करे, कितनी बेचारी बच्चियां बर्बाद हो गई। ये अक्ल सलीम कहता है ए बच्ची तू डायमंड से ज्यादा वैल्यू रखती है, तेरी इज्जत बहुत ज्यादा है, तू अपने आप को प्रोटेक्ट कर, जितनी इज्जतदार चीज होती है उतनी छुपी हुई होती है, उतनी प्रोटेक्टेड होती है, तू अपने आप की अपनी इज्जत बचा। ये धोखे में ना मीडिया
के धोखे में ना, टीवी के धोखे में ना, ड्रामों के धोखे में ना, ये एक्ट्रेसेस के धोखे में ना। तेरी इज्जत अल्लाह ने डायमंड से ज्यादा रखी है, अपनी इज्जत को बचा। ये अक्ल सलीम की आमद, मगर नफ्स अम्मारा कहेगा नहीं, मुझे लोग देखें। आज लड़कियां टिकटॉक बनाती हैं, आज लड़कियां ना जाने क्या क्या करती हैं, और जो शरीफ लड़कियां हैं बेचारी, उनको नफ्स अम्मारा दूसरा धोखा देता है। क्या करती हैं वो, जो टिकटॉक बनाती हैं, वो जो गाने बनाती हैं, वो जो म्यूजिक में डांस करती हैं, वो तो बेचारी बिल्कुल नफ्स अम्मारा की गुलाम बन चुकी हैं। अब नफ्स अम्मारा जो शरीफ बच्चियां हैं उन्हें क्या करता है, कहता है तुम मौला हुसैन का नोहा पढ़ो। अब देखिए नफ्स अम्मारा की ट्रिक। भाई मौला हुसैन के नोहा पढ़ने में कोई ऐब नहीं, लेकिन अगर कोई लड़की नोहा पढ़ रही है मर्दों के सामने, वो हुसैन के मकसद को पामाल कर रही है। अगर कोई लड़की YouTube पे आके नोहा पढ़ रही है, वो बीबी जैनब के मकसद को पामाल कर रही है। ये नफ्स अम्मारा का धोखा है, ये हुसैन को प्रमोट नहीं कर रही, ये खुद को प्रमोट कर रही है। नफ्से अम्मारा इस शरीफ लड़की को, शरीफ खानदान की लड़की है, शिया लड़की है, अच्छा दीनदार खानदान है, अब ये गाने तो नहीं गा सकती, अब ये नंगे सर तो नहीं फिर सकती, अब ये बेहयाई के काम तो नहीं कर सकती। अब नफ्से अम्मारा कहता है तुम नोहे पढ़ो। सुन्नियों में नफ्से अम्मारा आगे कहता है तुम नाच पढ़ो। अब लड़कियां नोहे और नाच पढ़ के यूट्यूब पे रखती हैं। लड़की, ए मोमिना लड़की, ए सुन्नी लड़की, ये नफ्स का धोखा है, ये तुम मौला हुसैन की खिदमत नहीं कर रही। अभी हमारा मौजू यही चल रहा है, अक्ल सलीम और कल्बे सलीम। अक्ल जानते हो कैसे बढ़ती है, अक्ल हया से बढ़ती है, अक्ल हया से बढ़ती है। लेकिन नफ्स अम्मारा हया को खत्म करना चाहता है, नफ्स अम्मारा चाहता है हवा हया खत्म हो जाए। हजरत आदम को अल्लाह ने कहा तीन चीजें हैं एक चीज उठाओ, तीन चीजें हैं एक चीज उठाओ, हया, अक्ल, दीन। अब हम क्या उठाते, दीन को उठाते, अरे अकुल को उठा दे। हजरत आदम ने हया को उठाया, जिब्रील ने कहा अकुल और दीन चले जाओ। अकुल और दीन ने कहा जहां जहां हया होगी वहां दीन भी होगा, अकल भी होगा। ये हया इतना इंपॉर्टेंट है। आज स्कूलों में क्या दिखाया जा रहा है, इस इंग्लैंड और अमेरिका और यूरोप की तो बात ही मैं नहीं करूंगा, वहां का माहौल तो ये है कि एक मोमिन मेरे पास आया था, मैं कनाडा गया था मजालिस पढ़ने, एक मोमिन ने आके कहा मौलाना मेरी बच्ची के लिए दुआ कीजिए। मैंने कहा अल्लाह जाने बच्ची बीमार है, मैंने कहा इंशाल्लाह दुआ करता हूँ, आप भी ये जिक्र कीजिए 70 मरतबा अल्हम, 1 मरतबा दुआए तवस्सुल, इंशाल्लाह आपकी बच्ची ठीक हो जाएगी। ये नुस्खा आपको भी बता दूँ, हर बीमारी से निजात के लिए 1 मरतबा दुआए तवस्सुल और 70 मरतबा सूरह अलहम, ये डेली रूटीन में इंशाल्लाह पढ़ते रहिए। खवातीन खाना पकाते पकाते 70 मरतबा सूरह अलहम पढ़ के खाने पर दम कर लें, हर बीमारी से बचे रहें। मैंने कहा इस नुस्खे पर अमल कीजिए, इस नुस्खे पर अमल। कहा किबला नहीं, ऐसी बीमार नहीं है, वैसी बीमार है। मैंने कहा वैसी बीमार क्या मतलब। कहा किबला स्कूल में वो लड़कों से बात नहीं करती, स्कूल में वो लड़कों से बात नहीं करती, स्कूल वाले कह रहे हैं ये लगता है बीमार है। क्या मतलब, मैंने कहा मैं समझा नहीं। कहा किबला वो लड़कों से कम्युनिकेट नहीं करती। मैंने कहा ये इसके लिए आप दुआ करवा रहे हैं, यानी मौलवी के पास आए हो कि मौलवी साहब दुआ करो तुम्हारी बेटी बेहया हो जाए। मैंने कहा बंदे खुदा ये तो अल्लाह ने तेरी बेटी को हया दी है कि कनाडा में रहते हुए वो नामहरम लड़कों के साथ बात करना नहीं चाहती, मगर अंग्रेज क्या कहते, अंग्रेज कहते लड़की को बेहया होना चाहिए, बिल्कुल आउट स्पोकन होना चाहिए, कैसे सेल्स वूमन बनेगी। अंग्रेज ही चाहता है कि लड़की की हया खत्म हो जाए। जब लड़की की हया खत्म हो जाए, जब वो माँ बनेगी तो जो बच्चे वो पालेगी वो बच्चियां भी बेहया होगी और बच्चे भी बेगैरत होंगे। दुश्मन ही चाहता है, लेकिन इस्लाम क्या कर रहा है, दीन यानी हया, अक्ल यानी हया। हम अक्ल सलीम पे गुफ्तगू करें, अक्ल सलीम कैसे बढ़ता है, कैसे जिंदगी में आता है, जब जिंदगी में हया आती है। लेकिन आज आपके स्कूलों में भी यही किया, आज कॉलेज में क्या किया, कई बच्चे आगे कहते हैं हमें जानबूझ के टीचर जो हैं कहते हैं कि जनाब आप मिक्स जो है प्रोजेक्ट्स कीजिए, लड़का लड़की मिक्स प्रोजेक्ट करें, लड़का लड़की साथ घूमने जाएं, ये बेहयाई है। ए बाप अपनी बेटी का ख्याल रखे, तेरी बेटी डायमंड है, डायमंड को दुनिया वाले चोर जो है ना चोरी करने के पीछे लगे हुए हैं। ए माँ ज्यादा मॉडर्न बनने की कोशिश ना कर, तेरी बेटी डायमंड है, डायमंड के चोर दुनिया में बहुत हैं। अभी ऐलान हो रहा था ना कि अपने मोबाइलों का ख्याल करो, ये ऐलान अच्छा ऐलान नहीं था, क्योंकि यहाँ पे जितने आजादार हैं इनमें कोई चोर नहीं है, लेकिन ऐलान ये होना चाहिए ए माओ ए बहनों अपने डायमंडों का ख्याल रखो,
तुम्हारी बेटियां डायमंड हैं, स्कूल में भी चोर हैं जो तुम्हारी बेटी को चोर करना चाहते हैं, कॉलेज में भी चोर हैं जो तुम्हारी बेटी को चोरी करना चाहते हैं, यूनिवर्सिटी में भी चोर हैं जो तेरी बेटी को चोरी करना चाहते हैं। ए बच्ची, तू डायमंड है, ये अकल सलीम का पैगाम है। लेकिन अब अकल सलीम की जब हम इताअत नहीं करेंगे, जब अमल हमारी जिंदगी में नहीं होगा तो क्या होगा? मैंने आपको कहा कि नफ्स को शिकस्त देने के लिए एक इल्म, एक अमल। भाई सामने खड्डा है, आपको पता नहीं, इल्म नहीं, फिर भी गिर जाएंगे। सामने खड्डा है, पता चल गया, फिर भी एहतियात नहीं किया, गिर जाएंगे। अगर इल्म पे अमल नहीं किया तो भी तबाही है। तो नफ्स को शिकस्त देने के लिए एक इल्म, दूसरा अमल। और अमल मैंने आपको नुस्खा दिया था, 100 मरतबा सलवात, 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह, 100 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, और 170 मरतबा या नूर या कुद्दूस, और आखिर में 100 मरतबा सलवात। आठवें सरकार के पास एक ज़माने में, मौला के ज़माने में, आठवें सरकार के ज़माने में एक घोड़ा था, बड़ा सरकश। अब सुनिए सलवात का फ़ायदा। एक सरकश घोड़ा था जो कंट्रोल में नहीं आ रहा था, जो उसे कंट्रोल कर रहा था नहीं कर पाया, मौला के पास लेकर आए। अब एक शख्स जवान था, फौरन मौला के पास है, कहा मौला इससे पहले कि आप इस घोड़े को कंट्रोल करें, इजाजत दीजिए मैं इस घोड़े को कंट्रोल करूंगा। लोगों ने कहा घोड़ा तुम्हें गिरा देगा, बड़ा सरकश है। कहा नहीं, मैं इंश्योरेंस करवा के आया हूं। कौन सी कंपनी से इंश्योरेंस करवा के आए हो? कहा अभी मैं आपको बताता हूँ। घोड़े पे बैठा, घोड़े को कंट्रोल किया, सरकश घोड़ा कंट्रोल हो गया, घोड़े से उतरा। मौला तो जानते थे, मुस्कुरा के कहते हैं ये इंश्योरेंस क्या करवा के आए थे, कौन सी कंपनी की इंश्योरेंस थी, क्या इंश्योरेंस करवा के आए थे? कहा मौला 100 मरतबा सलवात पढ़ के आया था, 100 मरतबा सलवात से नफ्स सरकश, नफ्स पे कंट्रोल कर सकते हैं। ये नफ्स अम्मारा को कंट्रोल, इसीलिए मैंने कहा 100 मरतबा शुरू में सलवात और आखिर में भी 100 मरतबा सलवात। और ला इलाहा इल्लल्लाह के फजाइल आपने सुने कि अगर बेगुनाह कोई कैद में है तो 70,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा, कैद से रिहाई मिलेगी। आपने सुना फकीर आ गए अल्लाह के रसूल के पास कि अमीर अपने पैसों से मस्जिद बनाते हैं, हमारे पास पैसा नहीं, हम मस्जिद कैसे बनाए? फकीर अपने पैसों से हज पे जाते हैं, हमारे पास पैसा नहीं, हम हज पे कैसे जाए? तो क्या फरमाया? अगर दिन में 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा तो उस दिन का हर नेक अमल जिस जिसने किया उससे ज्यादा सवाब तुम्हें मिलेगा, मगर ये कि किसी ने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह से ज्यादा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा हो। अस्तग़फिरुल्लाह जो आप पढ़ते हैं नफ्स को शिकस्त देने के लिए, अस्तग़फिरुल्लाह फरमाया। ए इंसान, अगर रिज़्क में बरकत चाहते हो तो इस्तिग़फार करो, अगर औलाद चाहते हो जिसे बच्चा नहीं होता, ये भी कमाल का नुस्खा है, 7,000 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह मियाँ पढ़े, 7,000 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वातू बोले बीवी पढ़े, एक साल तक। कई लोगों ने इस पर अमल किया, उन्हें बच्चा मिला। इस्तिग़फार पावरफुल नुस्खा है। अगर पैसे वाला बनना चाहता है तो इस्तिग़फार करो, अगर अमीर बनना चाहते हो इस्तिग़फार करो, अगर चाहते हो तुम्हें औलाद मिले तो इस्तिग़फार करो, अगर दुनिया में कामयाबी चाहते हो तो इस्तिग़फार करो, अगर आखिरत में कामयाबी चाहते हो तो इस्तिग़फार करो। अगर कल याद रहा, एक आपको सुपर पावर नुस्खा बताऊंगा, एक 40 दिन के अंदर अमीर बनने का नुस्खा, उनमें से एक नुस्खा इस्तिग़फार का, वो अगर याद रहा तो कल आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। लेकिन अज़ान मोहतरम, ये अमल ना हो तो क्या होगा? आप सुनते रहेंगे, वाह वाह करेंगे, चले जाएंगे। मैंने कहा नफ्स को पार करने का जो 170 मरतबा या नूर या कुद्दूस कहा था, इससे पावरफुल नुस्खा है 12,000 मरतबा या नूर या कुद्दूस, कि अगर आप ज्यादा बीमार हैं तो आपको ज्यादा डोज की जरूरत है, 12,000 मरतबा या नूर या कुद्दूस। तो एक चीज इल्म, दूसरी चीज अमल नफ्स को शिकस्त देने के, तीसरी चीज क्या है? गौर व फिक्र। मैंने इस मोमिन को सलाम क्यों किया? जरा सोचें, क्या इसलिए किया कि ये जनाब कोई बड़ा मालदार इंसान था, या इसलिए किया कि ये आज़ादार मौला था? मैंने ये नमाज आज मस्जिद में जो पढ़ी, इसमें रियाकारी थी या खुलूस से अल्लाह के लिए थी? आज जब मैं मजलिस में आया, क्या मैं इसलिए आया कि मौला हुसैन का गम मनाऊं, या मौलवी साहब को या जाकिर साहब को सुनने आया? मेरी नीयत क्या थी यहाँ मजलिस में आना? मेरी नीयत क्या ये थी कि मैं फुला मौलवी को सुनूं या फुला जाकिर को सुनूं, या मेरी नीयत ये थी कि मैं गमे हुसैन को आके मनाऊं? ये देखिए, ये गौर व फिक्र करें। जब इंसान गौर व फिक्र नहीं करता तो नफ्स के नीचे दबता रहता। मैंने क्या कहा? भाई आप रोज ठंडा पानी पीते, आइसक्रीम खाते, दांत में दर्द नहीं होता? एक दिन आपने आइसक्रीम खाई, दांत में दर्द हुआ? कितने लोग सोचते हैं भाई ये दर्द जो पिछले 10 सालों से कभी नहीं हुआ आज क्यों हुआ? अक्सर लोग नहीं सोचते, इतना नहीं सोचते कि कैविटी बढ़ जाती है, जाके दांत निकालना पड़ता है। ऐसा है कि नहीं? आप में से अक्सर डेंटिस्टों के पास गए होंगे या दांत का दर्द चख चुके होंगे। भाई ये दांत का दर्द एक दिन में नहीं होता,
ये अलार्म बजता रहता है, लेकिन आप एहतियात नहीं करते, आप गौर व फिक्र नहीं करते। इसी तरह नफ्स की बीमारी एक दिन में बुत नहीं बनती, ये गौर व फिक्र करना है, गौर व फिक्र करना है, सोचना है ये अमल जो मैंने किया क्यों किया। और नफ्स को शिकस्त देने के लिए एक और बात, एक इल्म, और इल्म के लिए मैंने क्या कहा, मजलिस में आएंगे तो इल्म बढ़ेगा। दूसरा मैंने कहा चहल हदीस किताब इमाम खुमैनी ने लिखी वो जरूर पढ़े, कल्ब सलीम हमारा मौजू चल रहा है शहीद दस्तगैर ने लिखी है वो जरूर पढ़े, गुनाह ने कबीरा शहीद दस्तगैर ने पढ़ी है लिखी है वो जरूर पढ़े, ये इल्म बढ़ेगा। एक नफ्स को शिकस्त देने के लिए इल्म, नफ्स को शिकस्त देने के लिए अमल, और क्या करें नफ्स को शिकस्त देने के लिए गौर व फिक्र, और क्या करें नफ्स को शिकस्त देने के लिए तवस्सुल बा अहले बैत करें। तवस्सुल मौजजा करता है, तवस्सुल और दुआ मौजजा करता है। बनी इसराइल को 400 साल की सजा थी, 40 दिन उन्होंने तवस्सुल किया, क्या हुआ उनकी 170 साल की सजा माफ हो गई। इसीलिए उलमा कहते हैं इमाम ज़माना के ज़ुहूर की हर रोज दुआ करो, क्या पता तुम्हारी दुआ की वजह से इमाम का ज़ुहूर जल्दी हो जाए। ये वाजिब है, आप जितने शिया बैठे आप सब पर वाजिब है, हर रोज इमाम ज़माना के ज़ुहूर की दुआ करें। बनी इसराइल को 400 साल की सजा थी, उन्होंने 40 दिन तवस्सुल किया, 170 साल सजा माफ हो गई। इमाम के लिए दुआ करो, क्या पता तुम्हारी दुआ से इमाम का ज़ुहूर जल्दी हो जाए। अब तवस्सुल के जरिए से अपनी बीमारी को खत्म करें, जैसे कैंसर वाले मरीज हमने मशहद में देखा, सालों से देखा कैंसर के मरीज, एड्स के मरीज, न जाने सर्विकल कैंसर के मरीज, बड़े बड़े मरीज आते हैं और मौला से तवस्सुल करते हैं, फकीरी करते हैं, वो शफा की जाली है, वहाँ खुद को बांधते हैं, कहते हैं मौला हमें शफा दे दे। हमने सुना, हमने देखा कि वहाँ पे ऐसे ऐसे मरीजों को शफा मिली जो ला इलाज मरीज थे, बल्कि वहाँ जाली जो शफा की है वहाँ से मुर्दा भी जिंदा होकर गए। इमाम हर एक को अता करते हैं, इमाम अता करते हैं, लेकिन आज तक किसी मोमिन ने ये नहीं बताया मौलाना मैं नफ्स की बीमारी के इलाज के लिए मौला के दर पे आया हूँ। नफ्स की बीमारी भी बड़ी खतरनाक भाई, कैंसर लग गया तो 70 साल तबाह, अगर तकब्बुल लग गया तो अबदी जिंदगी तबाह, भाई एड्स खुदा न करे अगर लग गया तो 70 साल तबाह, लेकिन अगर रियाकारी की बीमारी लगी तो अबदी जिंदगी तबाह। इंशाल्लाह आज भी वक्त नहीं रहा, कल से इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि एक बीमारी पर शायद गुफ्तगू हो सके। बहुत सारे मौजूदात पे हम क्योंकि गुफ्तगू करते हैं, नुस्खे भी देते हैं आपको, इसी तरह मुनाजराती गुफ्तगू भी होती है, कुछ सवालात भी करते हैं, कल्ब सलीम पर भी गुफ्तगू हो रही है, अक्ल सलीम पर भी गुफ्तगू। अक्सर लोगों की शिकायत है मौलाना दो दिनों से आप मसाइब नहीं पढ़ रहे, क्योंकि तकरीबन मुझे कहा गया मौलाना 9:30 बजे आप ख़त्म कर दें, उससे आगे न बढ़ें, इसलिए मेरी मजबूरी है तो मैं मसाइब नहीं पढ़ पाता। इंशाल्लाह आज कोशिश होगी कि ज़्यादा मसाइब की तरफ, इंशाल्लाह आज रात से यही कोशिश होगी कि 9:10 सवा 9 तक इंशाल्लाह हम मसाइब की तरफ चले जाएँ, ताकि इंशाल्लाह जो मोमिन गिरिए की नीयत से आते हैं अल्लाह उन्हें इंशाल्लाह वो नीयत उनकी पूरी करे और गिरिया उन्हें नसीब फरमाए। गम हुसैन में रोना है, तवस्सुल बा अहले बैत मैंने कहा नफ्स को शिकस्त देने का बेहतरीन नुस्खा। एक आलिम दीन कहते जब मैं छोटा सा तालिबे इल्म था, मेरा एक क्लासमेट था, उसने किताब लिखी, वो किताब बहुत मशहूर हो गई, वो किताब बहुत मशहूर हो गई। मुझे उस वक्त तक पता नहीं था कि मेरे अंदर हसद की बीमारी है। अच्छा मैंने कल क्या कहा था, नफ्स की दो बीमारियां हैं, एक नफ्स की बीमारी है जो जाहिर है आपको पता है वो खतरनाक तो है, लेकिन फिर भी उससे ज्यादा बेहतर है जो छुपी हुई है, क्योंकि छुपी हुई नफ्स की बीमारी का इल्म ही नहीं। जैसे कैंसर छुपा हुआ हो, अचानक से डायग्नोज हो कि लास्ट स्टेज पर हो, उसका क्या फायदा, डॉक्टर 6 महीने का वक्त देता है मर जाओगे, ऐसा ही है ना। इसी तरह नफ्स की जो छुपी हुई बीमारी है वो बड़ी खतरनाक है। कहा मुझे मालूम नहीं था मेरे अंदर हसद है, लेकिन जब मेरे दोस्त ने किताब लिखी और वो बड़ी मशहूर हुई तब मुझे पता चला कि मेरे अंदर तो हसद है। कहा जैसे मुझे पता चला मैं मौला रजा के हरम गया और मैंने कहा मौला रजा कैंसर को शफा आप देते हैं, बड़ी बड़ी बीमारियों को शफा आप देते हैं, मौला इस हसद की बीमारी से मुझे शफा दीजिए। का बड़ा क्रिया किया, तवस्सुल किया, तड़प तड़प के क्रिया किया और कहा जब मैं मौला के हरम से निकला मुझे एक सुकून मिला, मुझे एहसास हुआ कि दोस्त की किताब पर अब हसद नहीं हो रहा बल्कि खुशी हो रही है। फिर कहा मुझे यकीन कब हुआ, जब मैं दोस्त की किताब यूं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था जैसे कि मैं अपनी किताब डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ, कहा मुझे सुकून मिल गया। इमाम से तवस्सुल किया तो मुझे अता हो गई, मुझे इस बीमारी से शफा मिली। आप भी अगर किसी बीमारी में मुब्तला हैं, तकब्बुर, गुरूर, रिया, उजूब, हसद, कोई भी बीमारी नफ्स की अगर उसमें मुब्तला है, तवस्सुल करें, इन 10 दिनों में तवस्सुल करें, मौला से फकीरी करें कि मौला हुसैन 10 साल हो गए, 20 साल हो गए, 30 साल हो गए, फला बीमारी में मुब्तला हूँ, निजात का वसीला आप हैं, सफीनतुन नजात आप हैं, मौला मुझे इस बीमारी से निजात हासिल करवाइए।
और आज रात तवस्सुल करना है उससे जो किसी को खाली हाथ नहीं लौटा था। आज रात तवस्सुल करना है बाबुल हवाइज से, बाबुल हवाइज से तवस्सुल करना है। एक बाबुल हवाइज इमाम मुसा काजिम है, एक बाबुल हवाइज हजरत मुस्लिम ने अकील को कहा जाता है, एक बाबुल हवाइज हजरत अब्बास को कहा जाता है। लेकिन आज जिस बाबुल हवाइज पे रोना है ना, ये उम्र में सबसे छोटे हैं, उम्र में सबसे छोटे हैं। और आज जिस मजलूम पे रोना है ना, ये वो मजलूम हैं जिनके मसाइब इमाम ज़माना से भी बर्दाश्त नहीं होते। एक शायर कहते हैं, एक मरतबा मुझे तमन्ना हुई इमाम ज़माना से मिलने की, ख्वाहिश हुई, तो मैंने इमाम ज़माना से कहा, मौला मैं आपके दादा हुसैन के हरम में जाके शेर लिखूंगा, करबला की शेर पढ़ूंगा और लिखूंगा, अगर आपको मेरे शेर अच्छे लगे तो अपनी ज़ियारत करवाइएगा, और अगर आपको शेर अच्छे नहीं लगे, अगर आपने अपनी ज़ियारत नहीं करवाई, तो मैं ये समझूंगा कि मेरी मेहनत कबूल नहीं हुई आपकी बारगाह में। कहा मैं आ गया मौला के हरम में, मैं करबला की अशार लिख रहा था, पढ़ रहा था, रो रहा था, मैं कासिम की शहादत लिख रहा था, पढ़ रहा था, रो रहा था, मैं अली अकबर की शहादत लिख रहा था, पढ़ रहा था, रो रहा था, मैं अब्बास की शहादत लिख रहा था, पढ़ रहा था, रो रहा था, दाएं बाएं देख रहा था, मौला की ज़ियारत नसीब नहीं हुई, मैं तड़पता गया, शायद मेरा कलाम इमाम को कबूल नहीं। कहता है जैसे मैंने अली असगर के मसाइब लिखना और पढ़ना शुरू किए, कांधे पे किसी ने हाथ रखा, मुझे नहीं मालूम था ये कौन है, मैंने मुड़ के जो देखा एक नूरानी हंसी है, और जिसने रोती हुई आंखों से कहा, ओ तेरे इमाम ज़माना का असगर के मसाइब बर्दाश्त नहीं होते। आज घुट घुट के न रोना, आज तड़प तड़प के रोना, आज चीख चीख के रोना। अली असगर के मसाइब पे सिर्फ आप थोड़ी रोते हैं, एक हिंदुस्तान के आलम दीन कहते हैं मैं ट्रेन में था मजालिस पढ़ने के लिए, मुहर्रम में कहीं जा रहा था। कहता है ट्रेन में एक हिंदू मेरे पास आया, उसने कहा मौलाना करबला में क्या हुआ था। कब मैंने उसे अकबर की शहादत सुनाई, हिंदू था मगर रो रहा था। मैंने उसे कासिम और मोहम्मद के मसाइब सुनाए, हिंदू था मगर रो रहा था। और मैंने उसे अब्बास के मसाइब सुनाए, हिंदू था मगर रो रहा था। लेकिन ये आलिम कहते हैं जैसे मैंने अली असगर के मसाइब पढ़ना शुरू किए, हिंदू खड़ा हो गया, कहने लगा बस कीजिए मौलाना, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। बस कीजिए मौलाना, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। फारसी का एक नोहाज हजरत अली असगर का पढ़ना चाहता हूँ, जिसमें बीबी रुबाब का दर्द दिल है। शायद बीबी रुबाब ने अली असगर को ये जुमले कहे, असगर तू तीन दिन का प्यासा है, असगर तीन दिन से पानी नहीं आया। शायद माँ ने नन्हे बच्चे को कहा, हाथ रू खाक बेखूब इस्माइल, शायद अज खाक बेजूश जमजम, ए मेरे इस्माइल जरा जमीन पे पाओ मारो, शायद जमजम का पानी आ जाए।
کلمہ صفا اور مروہ پہ تڑپتی رہے مگر اسماعیل نے زمین پہ پاؤں مارے پانی نکل کے آ گیا اے میرے اسماعیل ہاتھ رو خاک دیکھو اسماعیل شاید از خاک به جوشه زمزم اما نه گویا عاشور که جن تصور ہے گویا ما کہہ رہی ہے اما نه برمیگرده عموی تو عباس مگر علی اصغر پریشان نہ ہونا تیرا چچا عباس پانی لینے گیا ہے تھوڑی دیر میں چچا واپس آ جائے گا تھوڑی دیر میں چچا واپس آ جائے گا گویا تصور ہے ماں کی گود میں علی اصغر ہے ماں کہہ رہی ہے شلوغ شده بیرون خیمه مادر گمون کنم اومده آب آور علی اصغر خیمه کے باہر شور کی آواز آ رہی ہے لگتا ہے چچا پانی لے کر آ گئے ہیں لیکن یہ جملہ سننا لیکن جملہ بڑا تڑپانے والا ہے سکینے با گریے اومد پیش من مگر علی اصغر سکینہ روتی ہوئی آئی ہے میخونم از چشاش امنو تو کشت میں سکینہ کے آنسوں سے سمجھ گئی تیرا چچا مارا گیا اب پانی نہیں آئے گا اب تو پیاسا مارا جائے گا علی اصغر کے مصائب میں تڑپ تڑپ کے رونا ایک ذاکر ایران کا ذاکر کہتا ہے علی اصغر کے مصائب میں سخت دل ترین انسان بھی روتا ہے ایران کا ذاکر کہتا ہے میں تہران سے قم جا رہا تھا سخت سردیاں تھیں کا ہائی وے پہ موٹر وے پہ ہماری گاڑی خراب ہو گئی کہتے گاڑی میں میں تھا میری بیوی تھی اور میرا 6 مہینے کا ایک چھوٹا بچہ تھا کا سخت سردی تھی میں اپنے بچے کے لیے بڑا پریشان ہوا کہتے ہیں موٹر وے پہ میں اترا گاڑیوں کو روک رہا تھا کہ جتنی دیر تک میں کھڑا رہا کوئی گاڑی نہیں رکی موٹر وے پہ گاڑیاں بڑی تیزی سے گزرتی ہیں گاڑی نہیں رکتی کہتا ہے میں ذاکر حسین تھا اچانک میرے ذہن میں خیال آیا میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا میں نے بیوی کو کہا ہمارا جو 6 مہینے کا بچہ ہے نا یہ ذرا تھوڑی دیر کے لیے میرے ہاتھوں میں دے کہتا ہے میں نے بچے کو کمبل میں لپیٹا میں نے اپنے 6 مہینے کے بچے کو ہاتھوں میں ایسے اٹھایا جیسے حسین نے علی اصغر کو اٹھایا تھا کہتا ایک گاڑی رکی دوسری گاڑی رکی تیسری گاڑی رکی لوگ اتر اتر کے پوچھنے لگے بچے کو کیا ہوا آج کوئی گھڑ گھڑ کے نہ روئے باب الحوائج کے لیے تڑپ تڑپ کے رونا لوگ آ کے پوچھنے لگے بچے کا کیا ہوا میں نے بتایا گاڑی خراب ہے ایک نے ہمیں گاڑی میں بٹھایا اب تڑپ داست تڑپانے والا جملہ کہتے ہیں میری بیوی بچے کو دیکھ رہی تھی بڑا خوش تھی مسکرا رہی تھی اللہ نے ہمارے بچے کو بچا دیا کہتا ہے مگر میں ذاکر خر کہتا ہے میں زارو قطار رو رہا تھا کہتا ہے اچانک میری بیوی نے مجھے دیکھا حیران ہو کے کہا ہمارا بچہ تو بچ گیا رونے کا کیا سبب کہتا ہے میں نے رو رو کے کہا ہمارا بچہ بچ گیا مگر کربلا میں حسین کا بچہ 6 مہینے کا سزا رونے کی آواز نکالے آج امام زمانہ کو بلانا ہے مولا مجھے نہیں معلوم آپ ابھی کہاں ہے شاید کا
नाम है। हाँ दादा हुसैन की कब्र पे रो रहे आगे, मौला जहाँ भी है थोड़ी देर के लिए यहाँ भी आइए। अदादारो अली असगर की गुरबत में हिंदू भी रोता है, सुन्नी भी रोता है। आखिर 6 महीने का बच्चा अगर रोना ना आए ना, घर जाके अपने बच्चे की नन्ही गर्दन को देख लेना। आजादारो आशूर के दिन हाय अली अकबर मारे गए, कासिम मारे गए, अब्बास मारे गए, ओलो मोहम्मद शहीद हो गए, जहरा का लाल अकेला रह गया। हाय हुसैन ने आवाज दी आलम नासिर, है कोई हुसैन को मदद करने वाला। खैमों से रोने की आवाज आई, हुसैन ने आके क्या देखा, ओ अली असगर ने खुद को झूले से गिरा दिया, बाबा मैं जिंदा हूँ। बाबा आप अकेले नहीं है, बाबा असगर जिंदा है, असगर मदद करने को तैयार है। आजादारो हुसैन अली असगर को असगर की माँ से लेके हाय मैदान की तरफ जा रहे होंगे। मेरा दिल कहता है शायद शायद, औलाद वालों गौर से सुनना, शायद असगर की माँ ने कहा मौला जरा थोड़ी देर मेरा असगर मुझे वापस दीजिए। मुझे नहीं मालूम, मेरा दिल कर शायद अली असगर को खेमों में ले गई, असगर के छोटे बालों को कंघी किया और रो के गा अली असगर। अगर दादी ने पूछा अम्मा ने मुंह क्यों नहीं धुलाया, दादी को कहना अम्मा के पास पानी नहीं था। अगर दादी पूछे अम्मा ने मुंह क्यों नहीं दिलाया, दादी का कहना अम्मा के पास पानी नहीं। अदादारो हुसैन अली असगर को लेकर आए, हुसैन ने कहा जालिमो अगर तेरी दुश्मनी मेरे साथ है, बताओ इस नन्हे बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा, थोड़ा सा पानी बच्चे को दे दो। आजादारो जालिमो ने कहा हुसैन खुद पानी पीना चाहते हैं, बच्चे का बहाना कर रहे हैं। हुसैन जलाल में आए, अली असगर को कहा है हुज्जत खुदा के बेटे हुज्जत तमाम कर दो, औलाद वालों मुझे माफ करना। अली असगर ने अपनी खुश्क ज़बान बाहर निकाली, फौजे यजीद मुंह छुपा छुपा के रोने लगी। फौजे यजीद मुंह छुपा छुपा के रोने लगी। आजादार कोई इस मोमिन को पकड़े से बर्दाश्त नहीं आ रहा, मैं कुर्बान हुसैन की गुर्बत पे। आजादार उमर इब्ने साद ने कहा हुरमला जल्दी हुसैन का कलाम कदा कर दे, औलाद वालों मुझे माफ करना। जालिम ने तीर उठाया फेंकना चाहा मगर हाथ लर्जे तीर गिर गया। उमर इब्ने साद ने कहा क्या हुसैन से डर रहे हो या अली असगर से डर रहे हो? हुरमला ने क्या कहा, मैं किसी से नहीं डर रहा मगर जब तीर फेंकना चाहता मुझे ऐसे लगता है कोई काले उनके बदली है जो खेमे में खड़ी है, जो कह रही है नामार मेरा बच्चा छोटा है, मेरा बच्चा तीन दिन का प्यासा है। जालिम ने वो तीर उठाया जिसका वजन असगर के वजन से ज्यादा था, जालिम ने तीर चलाया हुसैन के हाथों में अली असगर का गला कटा। आजादारो जानते हो अली असगर कैसे तड़पा, मछली
کو جب پانی سے نکالتے ہو مچھلی اچھلتی ہے پھر ہونٹ کھولتی ہے, جب اصغر کو تیر لگا اصغر اچھلے پھر ہونٹ ہلے. عزادارو حسین جانتے تھے ظالم میری شہادت کے بعد لاشوں کو پامال کریں گے, اصغر کا ننا بدن گھوڑوں کے ٹانپوں کو برداشت نہیں کر سکے گا. حسین نے اصغر کو دفنا دیا, کاش حسین کی خواہش پوری ہو جاتی, اولاد والا مجھے معاف کرنا, امام زمانہ مجھے معاف کیجئے گا. 11 محرم کو ظالموں نے سر کاٹے, دیکھا ایک سر کم ہے, ایک یزیدی نے کہا میں نے دیکھا حسین نے خیموں کے پیچھے علی اصغر کو دفنایا تھا, ایک ظالم نے کہا ہاتھوں میں نیزہ اٹھا زمین میں نیزہ مارو جہاں اصغر ہوگا نیزہ پھنس جائے. سکینہ نے کہا میرے اللہ اصغر بچ جائے, اچانک ایک نیزہ پھنسا زمانہ کو بلانا ہے, یا اللہ